हेलो दोस्तों, तो आज आप देखेंगे लोगों के ऐसे ऐसे अजीबोगरीब कारनामे जिसको देखकर आप भी कुछ यही कहेंगे। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। नंबर 1, ट्रेन में सीट लेने का ऐसा जुगाड़ सिर्फ इंडियन ही कर सकते हैं। नंबर 2, सुकून से गाड़ी पार्क करके सोया था मकान मालिक, लेकिन रात में कोई विकास करके चला गया। नंबर 3, क्या फर्क पड़ता है सामने इंसान हो या कोई शेर, बीवी के सामने सबकी बोलती बंद हो जाती है। नंबर 4, जब इंजीनियर ऐसी हो तो मजदूर बनने में कोई बुराई नहीं है। नंबर 5, सड़क की गुणवत्ता जांचते परखते 2 सिविल इंजीनियर। नंबर 6, इस रास्ते से जाकर आप 0.5 सेकंड समय बचा सकते हैं। अच्छा, हमको सिखा दिया है। नंबर 7, खैनी रगड़ते पाई गई रानी मुखर्जी, ये बॉलीवुड वालों को क्या हो गया, कोई विमल खाता है तो कोई खैनी। नंबर 8, चैलेंज मिला था, पत्नी और हाथी में से किसी एक को काबू करना था, लेकिन भाई ने क्या चुना ये बताने की तो जरूरत नहीं। नंबर 9, 51वें रिश्तेदार की बद्दुआ, जिसको शादी में ना बुलाने का अंजाम। नंबर 10, ये आपके कौन से दोस्त की फोटो है, बताना जरा। तो दोस्तों, आपको इनमें से कौन सा वाला ज्यादा फनी लगा कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।